أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم. حضرات جیسے کہ آپ واقف ہیں آج ہمارے اعلامیہ نمبر 412 کا آخری آئٹم ہے اور اس میں ہمیں مخاطب کر رہے ہیں آپ ہی کے جانے پہچانے مقرر جو بین الاقوامی شہرت رکھتے ہیں ماہر اقبالیات کے طور پر, وہ ڈیڑھ مہینے کے بعد شاید تشریف لائے ہیں اور ایک بڑے ہی اہم عنوان سے جو آپ جانتے ہیں کہ علامہ کا ایک مجموعہ کلام پیام مشرق, اس پر جو ہے وہ مخاطب کرنے والے, اور انہوں نے عنوان وہی دیا ہے. اور محفل اقبال شناسی کی یہ 647 نشست جامع مسجد عالیہ کے کانفرنس ہال میں بعد نماز عصر آج یعنی 28 دسمبر بروز چہار شنبہ منعقد ہو رہی ہے. ابھی آپ نے قاری محمد مرزا صاحب سے ان کی خوش الحان خراج سماعت فرمائی. میں آج کے مخرج صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ شہ نشین پر تشریف لائیں اور ہمیں مخاطب فرمائیں. اب نوجوانان اسلام, بانگ درا کی نظم ہے. کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا. تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں, تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں, کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سرے دارا. تمدن آفرین خلاق آئین جہاں داری, تمدن آفرین خلاق آئین جہاں داری, وہ صحرائے عرب یعنی شتربانوں کا گہوارہ. سما الفقر و فخری کا رہا شان امارت میں, سما الفقر و فخری کا رہا شان امارت میں, باب و رنگ و قالو قد سے حاجت روئے زیبارہ. غرض میں کیا کہوں تجھ سے کہ وہ صحرا نشیں کیا تھے, غرض میں کیا کہوں تجھ سے کہ وہ صحرا نشیں کیا تھے, جہاں گیرو جہاں دارو جہاں بانو جہاں آرا. اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں, اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں, مگر تیرے تخیل سے فزوں تر ہے وہ نظارہ. اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں, مگر تیرے تقیل سے فزوں تر ہے وہ نظارہ. تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی, تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی, کہ تو گفتار وہ کردار, تو ثابت وہ سیارہ. گوادی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی, گوادی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی, سریا سے زمین پر آسمان ہم کو دے مارا. حکومت کا تو کیا رونا کہ وہ ایک عارضی شے تھی, حکومت کا تو کیا رونا کہ وہ ایک عارضی شے تھی, نہیں دنیا کے آئین مسلم سے کوئی چارہ. مگر وہ علم کی موتی کتابیں اپنے آبا کی,
मगर वो इल्म की मोती किताबें अपने आबा की जो देखें उनको यूरोप में तो दिल होता है सीपारा। गनी रोजे सियाहे पीरे कनारा तमाशा कुन के नूरे दीद अश रोशन कुन चश्मे जुलेखारा। अस्सलामु अलैकुम। हजरत, आज का जो उन्वान है मैं दोनों सतह पर उसकी बात कर रहा हूँ। एक ये कि इकबाल शायर मशरिक़ की हैसियत से किस तरह से मशरिक़ और मगरिब का जायज़ा लेते हैं, उनकी उनके अहद में जो हालात थे खदरे मुख्तलिफ ज़रूर हैं लेकिन बहुत सी कैफियतें अपनी जगह बरकरार हैं। दूसरी बात यह है कि इकबाल की तसनीफ़ फ़ारसी में है प्याम मशरिक़। पहले मैं शायर मशरक़ की हैसियत से उन्होंने क्या पैगाम दिया मशरक़ और मगरिब का, फिर उसके बाद किताब पर आऊँगा। इकबाल एक बहुत बड़ी अबखरी शख्सियत थे, बल्कि शकेब अरसलान जो तुर्की के दानिश्वर थे उन्होंने कहा कि इकबाल हमारे 700 साल का इत्र हैं, एसेंस हैं। इससे बड़ी बात शिया मुफक्किर ईरान के इनखिलाब के प्रोड्यूसर अली शरीयती, सोशियोलॉजी के गैर मामूली अहम प्रोफेसर, उन्होंने इकबाल को अली गुना कहा। दरसगाह हुसैनी में इकबाल के लेक्चर्स होते थे, इकबाल व मा उनकी किताब है, और इकबाल ईरान के इनखिलाब में इकबाल का भी अपना कंट्रीब्यूशन इस तरह से आपके सामने आता है। डॉक्टर जमील जालिबी ने कहा कि ताजिकिस्तान का तराना इकबाल की पैम मशरक़ की एक नज़्म है, अस्खाब ग्रां खेस। तो इस तरह से इकबाल की जो शख्सियत है बड़ी गैर मामूली है। जितना असर आप देखते हैं बर सग़ीर पर इकबाल का बहुत कम लोगों का है। एक बहुत बड़ी दूसरी अबखरी शख्सियत भी थी मौलाना आज़ाद की, लेकिन एक पॉलिटिकल समझिए उन फिगर ज़्यादा होने की वजह से एक ट्रेजिक फिगर बन गए। खुद मुसलमानों ने मौलाना आज़ाद को डिसोन किया, इज ए ट्रेजिक फिगर। क्यों किया? दे समझते नहीं कि ज़िंदगी के मुख्तलिफ रास्ते हो सकते हैं। लोगों ने उनके खिलाफ बहुत सी बातें की और मौलाना आज़ाद इकबाल को मलिक उश्शुरा का खिताब देना चाहते थे कौम की तरफ से, लेकिन बाद वक्त होता है कि मोर लॉयल दैन द किंग, जो चमचे होते हैं ना वो बोलते रहे अरे उन्होंने उसका सियासी फायदा उठा लेंगे। पहले सफ़े पे लाल के इकबाल की नज़म छपती है। अजीब बात यह है कि दोनों के अंदर मिलाप भी नहीं हो सिवा एक वक्त हल्की सी मीटिंग के। अपने अहद के दोनों अबखरी शख्सियतें एक दूसरे से दूर रहीं। अब वो अना का इकबाल के यहाँ वो अना तो नहीं थी, लेकिन मौलाना आज़ाद के यहाँ अनानियती अदब बहुत गैर मामूली था। महात्मा गांधी भी बगैर अपॉइंटमेंट के आए तो उन्होंने भेजा दिया था। उनकी शख्सियत का एक दूसरा पहलू है, अदब में भी उन्होंने बहुत अनानियती अदब लिखा। बहरहाल जो भी वजूहत होते हैं, अपने वक्त की दो बड़ी शख्सियतें जिनके रास्ते अलग अलग थे, जिनको मौलाना मौदूदी ने कहा था कि वो मौजूदा सियासी नहज से हट जाएं तो मैं उनका मुख्तदी बन जाऊंगा। और मौलाना मौदूदी भी बहुत गैर मामूली शख्सियत है, दीनियाती अदब में उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है, और तफहीमुल कुरान और दूसरे दीनियाती अदब में सादा ज़बान और के ज़रिए समाजी मसाइल को बहुत अच्छे अंदाज में उन्होंने पेश किया, अगरचे कि पॉलिटिकल इस्लाम को ज़्यादा फोर्स दिया उन्होंने। आलमी अदब में आपको कम कम मिसालें मिलेंगी कि एक शायर ने इतना ज़्यादा मुतासिर किया। आप देखें तो मुश्किल से मिलेंगे। दिलचस्प बात यह है कि कश्मीर में कौन सा भी शेर किसी का भी उसके नीचे इकबाल लिख देते हैं गाड़ियों में। मैं बहुत हंसी आई कि भाई ये शेर है किसी का नीचे इकबाल। तो इस तरह की जो है इकबाल के असरात देखे बड़े खिते बरसगीर में नहीं, मैं अपने को ताजिकिस्तान का मिसाल दिया जहाँ उनका तराना अपनाया गया बकौल डॉक्टर जमील जालिबी के। पाकिस्तान के वो जो है तस्वीर
देने वाले, पाकिस्तान का खाका देने वाले वो हैं। ईरान के इनकलाब में जो है उनको काफ़ी जो है पिसराई की गई कि उनकी जो है, और अली शरीयती ने उनको किस तरह से खराज अकीदत पेश किया, ये बहुत ही ख़ास बात है जो हम देखते हैं। ऐसी शख्सियतें खाल खाल, मैंने शकीब अरसलान की भी बात की आपके सामने कि किस तरह से वो अपनी जो है चीज़ों को पेश करते हैं। मैं इस तमहीद के बाद आपको मैं अपनी दो नज़मों के मुख्तसर कुछ अशआर सुनाना चाहता हूँ जो मैंने इकबाल की नज़र किए थे। ये किताब में मेरी शामिल है अब आसमां के पैरहन में, और दूसरे इकबाल जहान नौ की तलाश में। अब्र नैसा वो कहते हैं जो बारिश जो है गोहर बनाती है। तेरी आवाज़ के रूए मरियम का महताब पर्दा नशी हो गया, जिंदगी चादरे नूर ओढ़े हुए सो गई, और लहू की सदाओं का महबूब जिस्म शेर के पैरहन में महकता हुआ, चांद तारों की बेखाब तहजीब को बाले जिब्रील हुस्न तकल्लुम दिया, आगही का किनारा उफक मिल गया। मैं एक स्टैंजा सुनाया आपको इस नज़्म का। दूसरी नज़्म जो है वो इकबाल जहान नौ की तलाश में, जो मेरी किताबें ख़त्म हो गई और शायद एक या दो नुस्खों से ज़्यादा मेरे पास बाकी नहीं है, और इसका सेकेंड एडिशन भी और नई किताब भी अभी मुंतजर है। उसमें मैंने इकबाल की जो है वो कैफियत को पेश किया जो उन्होंने इनकलाब पैदा किया, वो पत्थरों के शहर को नज़र का ख्वाब दे गया। वो पत्थरों के शहर को नज़र का ख्वाब दे गया, वो ज़हन व दिल को फ़िक्र की नई किताब दे गया। वो ज़हन व दिल को फ़िक्र की नई किताब दे गया, वो हर्फ हक का आईना नफस की आग बन गया, ज़मी ज़मी उफ़ उफ़ वो एक राग बन गया, वो हर्फ हर्फ आ गई वो लफ्ज़ लफ्ज़ रोशनी, वो हर्फ हर्फ आ गई वो लफ्ज़ लफ्ज़ रोशनी, वो जस्तजू की राह में सफ़र का एक हसीन निशान, हसीन सुबह है हमारे खून में रवां दवां, हमारे ज़ख्म की सहर हमारे दर्द की अज़ां। तो इसमें इकबाल के वो दर्दमंदी, वो फ़लसफ़ा, वो विजन, वो शायराना कैफियत को मैंने समोने की कोशिश की, क्योंकि इकबाल की शख्सियत के हवाले से तो मैंने आपको बड़ी और दूसरी शख्सियतों के बहुत से, मेरे पास और भी काफ़ी बातें हैं जिन लोगों ने उनको खराज अकीदत पेश किया, लेकिन मैंने चंद चीज़ें आपके सामने रखी हैं। वो जो बारिश होती है वो गोहर बनता है उससे। आर्ट और अंग्रेज़ी अदब के तनखीद निगार हर्बर्ट रीड, जिनकी लिखी हुई चीज़ जो है अमेरिकन लाइब्रेरी में, दुनिया की सबसे बड़ी लाइब्रेरी में महफूज है, उन्होंने 1913 में इकबाल की असरार खुदी पर तबसरा करते हुए कहा कि अंग्रेज़ी शायरी कुत्ते बिल्लियों पर लिखना आजकल अपना फ़ख्र महसूस करती है, जबकि मशरक से एक ऐसी ताना आवाज़ उभरी है जो अजमत आदम का गीत गा रहा है। और फिर फैज़ अहमद फैज़ ने गैर मामूली खराज अकीदत पेश किया। उन्होंने कहा कि सर सैयद ने एक इलाके में अपनी तालीमी तहरीक को फ़रोग दिया, लेकिन इकबाल ने वसी तर सतह पर वसी मुल्कों में सोचने का ढंग बताया, तरीक़ा बताया, प्रोसेस बताया, अमली इकदामात बताए। तो इकबाल एक नदी नहीं, एक लहर नहीं, एक समंदर है। हम इस वक्त फैज़ की सदी मना रहे हैं क्योंकि वो मार्च में पैदा हुए थे, अभी एक सदी चल रही है, और इकबाल के बाद कोई ज़्यादा शेरी तमाना आवाज़ है तो वो फैज़ की है, बहुत मकबूलियत के साथ यहाँ भी और वहाँ भी। तो उन्होंने ऐसी खराज अकीदत पेश किया। असरार अहमद साहब तो बहुत ही जो है छान छान के बात करने वालों में से एक थे। इकबाल ने कोई तफसीर नहीं लिखी,
लेकिन इसरार अहमद साहब का कहना है कि मैं इकबाल को उनकी तहरीरों के हवाले से यह बात कहना चाहता हूं कि 20वीं सदी का सबसे बड़ा मुफस्सिर है, 20वीं सदी का साहिब तफसीर ने यह बात कही कि 20वीं सदी का सबसे बड़ा मुफस्सिर मैं इकबाल को कहता हूं कि उन्होंने कुरान को इस तरह से जो है अपने शेर में अपनी नसर में किया है। तो ये इसरार अहमद साहब का, तो जिंदगी के मुख्तलिफ उस पर आप देखते हैं कि किस तरह से लोगों ने जो है, खुद मौदी साहब ने भी उनके इंतकाल पर गैर मामूली खराज अकीदत पेश किया था और बेशुमार लोगों के नहरों के इनके। तो गालिब और इकबाल के यहाँ अजीब सी कैफियत है। गालिब हमारी शायरी का बहुत बड़ा वरसा है और बहुत अच्छे बात कह रहे हैं हमारे काटजू साहब, जस्टिस काटजू, जब से वो चेयरमैन हुए हैं मीडिया कमीशन के, और मीडिया की जो है बेहयाई के खिलाफ, सितारों को और बॉलीवुड को ही पेश करने में महव होने के खिलाफ, न्यूज़ को बेचने के खिलाफ, और फिर उर्दू के साथ मुसलमानों के साथ नाइंसाफियों की पूरी जो उन्होंने की, और अभी भी उन्होंने कहा कि भारत रत्न का एजाज़ गालिब को देना चाहिए, पास्टुमस दिया जाते हैं पास्टुमस भी, तो जैसे खुद मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद को दिया गया। शायर मशरिक ने मशरिक की अजमत के गुण गाए, क्यों गाए, इसलिए कि इस्तेमारी कुव्वतों की वजह से मशरिक अपने आप को अपनी नजरों से गिरा चुका था, खुद इंसान को अपनी नजरों से गिराने की बात थी। और लेकिन इकबाल ने मगरिब पर भी शदीद तनकीद की और मशरिक पर भी, मशरिक पे तनकीद करते हुए उन्होंने कहा कि तुम्हारे पास इतनी चीजें रख के तुम कैसे हो गए हो, क्या हाल है तुम्हारा, और बिल्कुल मुर्दनी सी कैफियत है, कोई डायनामिज्म नहीं है, कोई फवालियत नहीं है। वहीं उन्होंने सताइश की मगरिब की कि उनके अंदर डायनामिज्म है, जस्तजू है। अभी आप पढ़ रहे थे कि वो सिपाह, वहां पर मैंने उन चीजों को देखा, यूरोप में तुम्हारा दिल पारा पारा होगा, इसलिए कि ये चीजें तो हमारी अमानत थी, और जैसे इंडिया ऑफिस लाइब्रेरी इस वक्त हमारी अमानत है, महफूज अच्छी तरीके से है, यहाँ तो लुटेरे हैं, खुद निजाम की जो है पूरी लाइब्रेरी लूट लिए हैं, सुना में बराए नाम कोई किताबें रह गई हैं, वैसी बुल्क। और फिर खुद सालार म्यूजियम की कितनी चीजें चले गई वहाँ, वो हद तक महफूज है, लेकिन हमारा विरसा वहाँ पर है हिंदुस्तान और पाकिस्तान में। मौलाना आज़ाद ने कोशिश की थी कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान उसको ले लें, लेकिन दोनों मुल्कों के अंदर इत्तेफाक नहीं हो सकता, क्योंकि दोनों मुल्कों के अंदर जो नफसियाती कैफियत है वो इत्तेफाक कम ही होने के इम्कान हल्के हल्के शुरू में आगे बढ़ते हैं। इकबाल ने इब्तदा में हुब्बुल वतनी को सियासी अंदाज में नहीं बल्कि अपने जोग्राफिया जड़ों से जुड़ने के अंदाज में बात की। बोस के एक्सपेरिमेंट्स और उसके बाद की में ये बात आई है कि मौसीकी से जो है पौधे भी जो है लगाव रखते हैं। उसके अलावा एक बात बाद में सामने आई है कि अगर दरख्त बड़े हो जाएं, उनको वहां से उखाड़ कर दूसरी जगह लगाएं, तो उनके अंदर बेगानगी सी कैफियत हो जाती है। तो वतन से मोहब्बत तो फितरत है, वहां जहां आदमी पलता है उठता है, लेकिन वतन बुत नहीं बननी चाहिए, वतन एक आखिरी मंजिल नहीं बनना चाहिए, क्योंकि उम्मत का तसव्वुर एक वतन पे खत्म नहीं होता, उम्मत का तसव्वुर एक मुस्तकिल तसव्वुर है। सरहदें बदलती हैं, अब हिंदुस्तान अलग, पाकिस्तान अलग, पाकिस्तान के बाद बांग्लादेश अलग, उसके कभी श्रीलंका साथ था, कभी नेपाल, तो ये तो जो है अपनी वफादारियां तो लम्हा लम्हा बदल भी सकती हैं। यूरोप के हालात देखिए, जंग अजीम पहले, जंग अजीम दुम में किस तरह से तब्दीलियां आईं। तो मिल्लत का जो तस्वूर है इकबाल के यहाँ वो बहुत परमानेंट तस्वूर उसी को, और बहुत बड़ी शख्सियत थे देवबंद की, अहमद मदनी को जो है मौलाना को क्या लिख दिया उन्होंने के मेंबर पर बैठ के जो है रसूल की अजमत से, रसूल की उससे तुम सही वाकिफ हो, क्योंकि उन्होंने कहा था कि वतन ही से सब चीज़ें बनती हैं। तो उन्होंने कहा कि ये मिल्लत आप मेंबर पर बैठ के जो है, खैर वो बहरहाल एक उसी तरह से उन्होंने
مشرق کی بعض عظمتوں کی طرف بھی نشاندہی کی اقبال نے, ہمالیہ کے چشمے ابلنے لگے اور چینی سنبھلنے لگے. تو آپ دیکھیں کہ بہت پہلے ویژولائز اقبال کی ایک نظر بڑی خاص بات تھی. اس وقت جب کہ یہودی پورے یورپ میں ستائے جا رہے تھے, ان کو پیلے پھول لگا کے الگ راستوں سے گزرنا پڑتا تھا, لیکن انہوں نے محسوس کیا اس وقت بھی کہ یورپ کی رگے جاں پنجے یہود میں ہیں. یورپ کی رگے جاں پنجے, تو امریکہ کا دیکھیے رگے جاں تو پنجے یہود میں ہیں. اب تو امریکہ اس کے بعد 1945 کے بعد تو بڑا پاور جو امریکہ بن گیا ہے. اور پھر کچھ اعتراضات اقبال کے بعض انداز پر ہوئے اور کسی حد تک صحیح بھی ہے. مثلاً یہ کہ مسولینی کی انہوں نے تعریف کی. مسولینی ایک بہت بڑا ڈکٹیٹر تھا, جیسے ڈکٹیٹرز عرب دنیا کے آپ کے سامنے آئے ہیں. انہوں نے کچھ کام بھی ضرور کیے, لیکن ایسے ڈکٹیٹر جو 41-42 سال جو ہے اربوں روپے اپنے جیب میں ڈالتے رہے ہیں آمریت کی شکن, اور ان کے انجام بھی آپ کے سامنے ہیں. تو مسولینی کی انہوں نے تعریف کی تو لوگوں نے کہا کہ نو آپ فستائیت کی تعریف کر رہے ہیں. بعد میں انہوں نے وضاحت کی کہ دیر از اے ڈیول اینڈ سینٹ ان مسولینی. مسولینی کو تو قوم نے خود مار کے جو سڑکوں پہ پھینک دیا تھا, اور سردار جعفری نے اعتراض کیا تھا کہ عمر مختار کا ذکر نہیں کیے اور جو ہے اس طرح کی باتیں. تو اقبال کی وضاحت, اقبال کی شاعری میں ہلو پہ جو اثر ہے, مرکزی اثر, وہ مولانا روم کا ہے. مولانا روم جو ہے کہ 21,000 سال کی تاریخ میں لوگوں سے پوچھا گیا کہ آپ 10 اہم لوگوں کو نام لیجئے. کوفی انان جو سیکرٹری جنرل تھے, 7 نمبر پر انہوں نے مولانا روم کا نام لیا, مولانا روم کا نام لیا. اقبال آپ کو اپنے آپ کو تو مرید ہندی کرتے تھے روم, مولانا روم کے. اور روم, مولانا روم کے اثرات ابھی حال میں جو ہے یونیسکو نے 800 سالہ تقاریب منائی, غیر معمولی ہیں. اور اس وقت امریکہ میں ایک ہاٹ کیک کی طرح بکتے رہے ہیں مولانا روم کی کتابیں, کیونکہ اس کے اندر دیپک چوپڑا یہ لوگ کافی بکتے رہے ہیں. ان لوگوں نے بھی ان پہ لکھا, کئی لوگوں نے اچھے تراجم کیے, تو مولانا روم کی جو بہت اہمیت. اقبال کے ہاں مرکزی حیثیت ہے مولانا روم کی, کیونکہ اپنے آپ کو ہر جگہ انہوں نے, یہاں تک کہ جو ہے جاوید نامے میں بھی جو ہے گائیڈ بنتے ہیں, اور پوری اپنے آپ کو مرید ہندی کی حیثیت سے انہوں نے کیا. فرنگ کی تہذیب پہ ان کی تنقید کچھ جارحانہ ضرور محسوس ہوتی ہے, لیکن آج کے حالات میں دیکھیے کہ دریائے فرات خون میں ڈوبا ہوا, زہر میں ڈوبی ہوئی مچھلیاں, افغانستان کے ریزہ ریزہ چیزوں کو آپ نے دیکھا, پھر ایران کی طرف آپ, پوری مسلم دنیا کو یہ خاتلوں کا جو ٹولہ ہے جس کا نام نیٹو ہے, وہ بس جو ہے جدھر چاہے اپنے اپنی جو ہے دادا گری کرنے کا جو ہے. اس کی وجہ سے جو ہے اگر اقبال نے جو بات کہی تھی تو غلط نہیں کہی تھی. اقبال کا انتقال 1938 میں ہوا, 39 میں دوسری جنگ عظیم شروع ہوگی. اقبال نے کہا تھا کہ جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا وہ ناپائیدار ہوگا, جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا وہ ناپائیدار ہوگا. اقبال نے ایک طرف کہا کہ میری تمام سرگزشت کھوئے ہوئوں کو جستجو, پاسٹ کو ری ڈسکور کرنا, خالی پاس کو امپلیمنٹ کرنا نہیں ہے, پاس کو ری ڈسکور کرنا. آپ دیکھیں اپنے پاس کیا لڑائیاں ہوتی رہی ہیں, یہاں پر مکہ مسجد میں مائک استعمال کرنا نہیں کرنا, چپلوں جوتوں کی یہ بارشیں ہوئیں, نماز نہیں ہوتی, پھر اب کے بعد اس عید کے جو ہے موقع پر چاند کی جو ہے وہ میں نے وہ لکھ وہاں کی امریکہ میں جو ہے لکھا تھا کچھ شعر, تو وہاں کے رویت ہلال نے اس کو کوٹ بھی کیا, چاند شرمائے کہیں اور نظر آئے کہیں, عید ہوتی ہے کہیں اور کہیں روزہ ہے, چاند سے پوچھیں کہ ہم شیخ حرم سے پوچھیں, مسئلہ سادہ ہے پر ایک معمہ سا ہے. اقبال نے ایک طرف کہا کہ میری تمام سرگزشت کھوئے ہوں کی جستی, لیکن دوسری بار کہا کہ میری نگاہ نہیں سوئے کوفہ و بغداد,
करेंगे अहले नजर ताजा बस्तियां आबाद। रिवाइवलिज्म नहीं था इकबाल के यहां, न्यू सेंटर था। वो वेस्टर्नाइजेशन को नहीं अपनाना चाहते थे, मॉडर्नाइजेशन को अपना चाहते थे। हम लोग गैर जरूरी समझते हैं कि वेस्टर्नाइजेशन मॉडर्नाइजेशन नहीं है, इस्लामिक मॉडर्निज्म की अपनी बुनियादें हैं जो वेस्टर्नाइजेशन से जो है अलग। एक साहब बहुत बड़े जो है वहां के अमेरिका के थे, अब मैंने उस मसले पे बात करता रहा तो बहुत देर हो गई। उसके बाद दूसरे डॉक्टर आबिदुल्ला गाजी साहब, उन्होंने कहा कि आजमी साहब की बातें सुनते रहेंगे आप तो वो प्लेन चले जाएगा, जाइए। तो इस बात के जो है आप गौर करिए, मशरिक और मगरिब जो है और मगरिब की आंख से आप देखें तो मशरिक को कभी गिरी हुई नजर से देखा, कभी अच्छी नजरों से देखा, कभी ओरियन कहा, कभी इस तरह से बहुत से लोग। कुछ लोगों ने मशरकी अदब से तहरीक हासिल करना शुरू कर दिया, जिसमें गोयटे, गोयटे बहुत बड़ी शख्सियत थी, लॉयर था, फाउस्ट जैसी गैर मामूली शख्सियत लिखी उन्हें उसने सारी चीज़ें जर्मन में, और सादी, हाफेज, शकुंतला के कालिदास, इन सब का जो है शैदाई था। इकबाल लिखते हैं कि ये प्याम मशरक का मुहर्रिक वही बना। उसने दीवान मगरब लिखा, उसने दीवान मगरब लिखा। और ख़ास बात यह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे एक ऐसी नज़्म लिखी जिसमें कहा गया कि छोटी छोटी नदियां हैं वो इस दरिया में आके मिलती हैं। पूरी इंसानी तारीख को छोटी छोटी नदियों से ताबीर किया उसने। इकबाल कहते हैं कि पयाम मशरक के तसनीफ का मुहर्रिक हकीम हयात गोयटे है, और हायना के जिक्र के हवाले से कहते हैं कि एक गुलदस्ते अकीदत है, सर्द रूहानियत। मगरबी दुनिया में रूहानियत बहुत ही सर्द हो गई है, अब उनके अपने अपने प्रायोरिटीज हैं, तरजीहात हैं, सारी चीज़ें। सर्द रूहानियत से बेजार होकर मशरक में पनाह लेने का लोगों ने कुछ काम किया। प्याम मशरक बुनियादी तौर पर फारसी में है, लेकिन इकबाल ने अपनी दो किताबों में दीबाचे लिखे, असरार खुदी और प्याम मशरक, वो उर्दू ही में लिखे। उन्होंने कहा कि, और दिलचस्प बात बताता हूँ मैं, कि 20वीं सदी की जो सबसे बड़ी अहम शख्सियत करार दी गई टाइम मैगजीन और बहुत से राइटर्स ने, वो है टीएस एलियट, जिनको 1948 में नोबेल प्राइज भी मिला था। उन्होंने कहा कि मेरी शायरी का आगाज उम्र ख़याम की रुबाइया से हुआ। आई गॉट मिस्टिफिकेशन वाइल आई वॉज रीडिंग फिजराल के बहुत तराजम बहुत मशहूर हैं, उसमें और भी तर्जमे बाद में आए कि मैं, वो मिस्टिफिकेशन मुझे शायरी के आगाज़ का सबब बना जब वो हार्वर्ड में स्टूडेंट थे। तो इस तरह मशरक ने असर अंदाज किया, बल्कि इंडियन थॉट का भी उन पर असर बहुत है। अपनी दोस्त अतिया फैजी को उन्होंने जो खतूत लिखे इकबाल ने, उसमें लिखा था कि मैं जर्मन से आके बहुत बेजार हूँ, यहाँ डिसओरिएंटेड हूँ। वो दिन याद है तुमको जब हम गोयटे की खबर पर शाम में जाया करते थे। तो गोयटे से अकीदत का जो उनसर है बड़ा गैर मामूली है इकबाल के यहाँ, और कोई यानी ऐसा ही नहीं, उसकी बुनियादें हैं। और प्याम मशरक 100 साल बाद लिखा गया गोयटे के, और इस मजमू कलाम के ताल्लुक से उन्होंने कहा के अफराद और अख्वाम की बातनी तरबियत,
आजकल मदारिस कॉलेजेस में तरबियत तो कोई नाम की चीज ही नहीं। अगर आप लोग गौर करें हमारे पुराने शहर और दूसरे इलाकों के नई नस्ल के, उनके यहाँ 10 मिनट में 10 गालियां होती हैं मुंह पे। वो तहजीब खो गई, क्योंकि आप तहजीब कुछ नहीं। आप जो है कमर्शियल सेंटर्स, ठीक है फायदा हो रहा, मैं ये नहीं कहता हूँ कि चलो ठीक फायदा हो रहा, प्रोफेशनल लोग आ रहे हैं सब कर रहे हैं, लेकिन 1% भी आप उनकी तरबियत पे जोर नहीं देते। तो इकबाल ने कहा कि ये जो मैं लिखा हूं दरअसल उसमें तरबियत के लिए है। और इकबाल ने यह बात भी कही कि तरबियत खारिजी एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस से नहीं होती, अंदर आना चाहिए इनकलाब, तब आप बाहर जो है उसको इनकलाब का रूप दे सकते हैं। ये बात, ये तरजीह। और क्या कुरान ने बहुत पहले कह दिया कि अफराद, और उन्होंने हवाला भी दिया इकबाल ने, अफराद और अखवाम की जो है हम उस वक्त तक तब्दीली नहीं करते जब खुद उनके अंदर तब्दीली का एहसास ना हो। इंसान को इतनी आजादी दी गई है, जब तक आपके अंदर खुदा चाहता तो सभी को रोबोट के अंदाज में दे सकता फरिश्तों के, लेकिन इंसान को साहिब इख्तियार बनाया है। सितारा हाल ही ने उस कुरानी आयत को सामने रखे लिखा था कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। जी हाँ, आप देख लीजिए और अपने इब्न खुलदून की चीजों को पढ़िए, दूसरे जो है मौरखिन को, जब अंदर तब्दीली आती है तो तब्दीली आती है। यूरोप के इनकलाब में भी निशतुस्सानिया का असर है, क्योंकि वो अंदर की तब्दीली के उन्होंने कोशिश की थी। इकबाल अपने दिबाचे में ये भी कहते हैं कि जब हमें हर उस कोशिश को जो है सताइश करनी चाहिए जिसमें तजदीद का, इंसानी सीरत की तजदीद का पहलू। पयाम मशरक में वो ये किताब उन्होंने अफगानिस्तान के फरमारवा के नाम इंतसाब किया है, पहला जो हिस्सा है वो लाला तूर है। लाला इकबाल के यहाँ बड़ी गहरी अलामत है मुस्लिम तहजीब इस्लामी, और लोग उसको नज़रअंदाज करके शाहीन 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 बोले। शाहीन अपनी जगह है, लेकिन लाला की जो है के अंदर जो दाग है, जो दर्द की जो कैफियत है, जो आतिश है, जो आग है, इकबाल ने उसको भी किया, लेकिन लोग नज़रअंदाज कर जाते हैं उसको सिर्फ शाहीन से जो है। और शाहीन भी अलामत लोगों ने गलत समझा, इकबाल ने उसकी वजाहत की क्यों उन्होंने उस शाहीन की अलामत को किया। उनके पयाम मशरक में दूसरा हिस्सा अफकार का है और तीसरा हिस्सा है गजलों का, मैं बाकी, बड़ी खूबसूरत गजलें हैं। प्रोफेसर यूसुफ सलीम चिश्ती कहते हैं कि ये गजलों पर हाफिज और नजीरी का रंग झलकता है और फिक्र में बेदिल और गालिब की सी बुलंदी नजर आती है। और बेदिल वो शख्सियत है जिन्होंने गालिब को भी मुतासर किया। निगार नियाज फतेहपुरी का रिसाला निकलता था, उसमें उन्होंने छाप दिया बेदिल के अशार, गालिब के अशार, बेदिल की आवाज़ की गूंज गालिब के शेरों में। जब गालिब इकबाल से पूछा गया, वो आए भाई हम आपका इकबाल डे मनाना चाहते हैं, तो तुम क्यों मनाना चाहते हो, मुर्शिद कामिल बेदिल का दिन मनाओ, तो बेदिल की भी बड़ी अजमत है, तो उन्होंने इस सिलसिले में जो है कहा। लेकिन ये बात भी कही कि उनका अपना इंफरादी रंग अपनी जगह है, ऐसा नहीं कि सिर्फ नकल की गई है इन चीज़ों को। T.S. एलियट ने कहा कि ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट, रिवायत में आदमी एक बड़ा जो है फनकार होता है रिवायत का हिस्सा बनकर और नए पहलू पेश करता है, तो उसको बात अपनी जगह जो है। इकबाल की शायरी में लाला और किस सिफात का मैंने जिक्र किया, और इकबाल की शायरी को कई लोगों ने तर्जुमे किए, और उसमें एक बहुत बड़ी शख्सियत फैज़ अहमद फैज की भी है, जिन्होंने पयाम मशरक का इंतसाब जो है छापा। और ये इकबाल की सद साला तकारीब के सिलसिले में, क्योंकि इकबाल की सत सारा तकारीब के सिलसिले में इख्तलाफात थे, वो कब पैदा हुए, 77 में या 74 में, इस तरह से जो है। तो ये उनकी का इंतखाब है पयाम मशरक, तर्जुमा है थोड़ा सा, पूरा नहीं है इसके अंदर,
वो बाद के हिस्से के वो मुफक्किरीन पे उन्होंने जो लिखा वो शामिल नहीं किया, बीच में भी इंतखाब उन्होंने अपने नुक्ते नज़र से किया। तो मैं गुलशन में परेशान इसलिए भी हूँ, न जाने क्यों पर महवे जस्तजू हूँ, बर आए आरजू या बर ना आए शहीद सुजो साजे आरजू। गालिब ने भी कहा था कि हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले। यहाँ की हैदराबाद की एक सूफी मनुष्य शख्सियत अमजद हैदराबादी ने जो रुबाइयात के बहुत बड़े माहिर थे कहा था, आरजू का पूरा होना आरजू की मौत है। और ये रुबाइयात हैं, लाले तूर जो है इब्तदाई की रुबाइयात हैं। इकबाल रुबाइयात और खतात में फर्क नहीं करते। रुबाइयात का वजन है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, लेकिन इकबाल कहते हैं कि ये रुबाइयात का फर्क दोनों खतात में नहीं है। इकबाल की रुबाई नौ में कहते हैं कि हयात गुल नहायत मुख्तसर है। एक दूसरी रुबाई में इकबाल के फलसफे इल्म की बात कहते हैं और कहते हैं कि फलसफा शक को जन्म लेता है, तशकीक को जन्म लेता है और मसाइल की तशकीक करता है, ये उसका हिस्सा है। लेकिन अमल जहाँ है वहाँ आपको यकीन होनी चाहिए। अगर आप तशकीक के मरहले में रहेंगे, स्केप्टिसिज्म में रहेंगे, शक के मरहले में रहें तो आपका अमल रूप इख्तियार नहीं कर सकता। एक रुबाई में उन्होंने जो है ये बात कही। दूसरी और रुबाई में उन्होंने अक्ल और इश्क के दरमियान कश्मकश की बात की। इकबाल का जो दौर था वो रूमानवी दौर था, उस ज़माने में इश्क और इंसानी तजुर्बों को बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती थी। तो इकबाल ने कई जगह अखलो दिल की इसमें इश्क की ही बात कही, बल्कि एक जगह तो उन्होंने ऐसा भी कह दिया कि अक्ल तमाम भूल है। तो बहरहाल होती हर शख्स की जो है शख्सियत के साथ कुछ पहलू इस तरह से जो है, वो रूमानी दौर के असरात थे जिसमें उन्होंने जो की थी। इकबाल ने रुबाइयात में मिल्लत के तसव्वुर का जिक्र किया, फिर ये बताया कि हम न अफगानी हैं, न हम तुर्क हैं, न अरब हैं, हम तो औलाद हैं एक ही चमन के, मिल्लत इब्राहिमिया। और फिर हमको ये सब चीज़ें इस अंदाज से सोचना मना किया गया है। रुबाई नंबर 103 में उन्होंने इंसान की जस्तजू पर बात की। खुद अपने हाथ से तू अपनी राह पैदा कर, किसी की राह पर चलना अजाब होता है, किया है कारे नुमाया कोई अगर तूने, गुनाह भी हो तो कारे सवाब होता है। तो ये बात इकबाल ने अपनी रुबाइयात में कई जगह की। दूसरा हिस्सा इसमें प्याम मशरिक़ का अफकार पर है। पहला लाले तूर, दूसरा नज़मों का हिस्सा है वो है अफकार के अंदर उन्होंने रखा है। पहला जो है तस्खीर फितरत है। मैंने इससे पहले बाले जिब्रील की नज़म आपको सुनाई थी कि फरिश्ते किस तरह से रुख्सत करते हैं और ज़मीन कैसे खोलांग, ज़मीन देख, फलक देख, फ़जा देख, मशरक से उभरते हुए सूरज को ज़रा देख। बहुत गैर मामूली लिरिकल और गैर मामूली अहम नज़म है। यहाँ भी तस्खीर फितरत की बात कहते हैं इकबाल मिलाद आदम, और इसमें कहते हैं कि खूनी जिगर पैसा शुद, हुस्न लजीज के साहेब नजर पैदा शुद। उसके बाद दूसरी नज़म है नवाए वक्त, और बड़ी गैर मामूली नज़म है। वक्त कहता है खुर्शीद बदामानम अंजुम बगरीमानम, खुर्शीद बदामा हूँ अंजुम बगरीबा हूँ, मैं हेच हूँ गर देखो, देखो तो तेरी जाहूँ, इमरोज के शीशे में कैफियत फरदा हूँ, इमरोज के शीशे में कैफियत। ज़ाहिर है कि वक्त जो है, सुरूद अंजम उन्होंने जो है कहा कि आखा की सरवरी गई, बंदे की चाकरी गई, जारी व खैसरी गई, शान सिकंदरी गई, रस्म सनम गरी गई, मैं देखता चला गया। ये जो है गीत है सितारों का, क्योंकि सितारे शाहिद हैं इन सारे इनकलाबात के। एक जो मुकालमा है बड़ा गैर मामूली अहम है, वो है महावरा बैन खुदा और इंसान। खुदा कहता है कि मैंने ये बनाया, सारी चीज़ें दी तुझको, और फिर तूने क्या किया। कुछ वो जो है इकबाल
के इंसान के दरमियान मुकालमा है, और उस मुकालमे में खुदा इंसान को कहता है, इंसान कहता है, ये सादिकैन की तहरीर में मेरी किताबों में है कि तू शब आफरी, इंसान जो बात कहता है, तूने ठीक है ये बनाया सारी चीज़ें, लेकिन मैंने तू शब आफरी दी चिराग आफरी दम, तूने शब दी तो मैंने चिराग जलाया। फैज़ अहमद फैज़ ने तर्जुमा अच्छा नहीं किया, यहाँ पर चिराग पैदा किया अच्छा नहीं लिख रहा हो तर्जुमा, चिराग बनाया करना चाहिए थे या चिराग जलाया करना चाहिए था। और ठीक है, तो रात पैदा तूने की, पैदा किया मैंने चिराग, तो ये पैदा किया सखील लिखता है और कानों को भी अच्छा नहीं दिखता। आप जलाया इस्तेमाल कर सकते थे या बनाया। खाक पैदा तूने की, पैदा किया मैंने, अयाक तेरी कुदरत ने बनाए कोहो सोहरा दस्तदा राग, मेरी मेहनत ने बनाए गुलशनों गुलजारों बाग। तो इंसान कहता है कि तूने मुझे जो आज़ादी दी है, मैंने उस आज़ादी का सही इस्तेमाल किया, मैंने उस आज़ादी, क्योंकि मैं खलीफतुल फिल अर्ज़ हूँ, तो मैंने इन चीज़ों का सही इस्तेमाल किया। ज़ाहिर है कि ये धरती पूरी जो बंजर थी, इंसानों के जो है, इकबाल एक जगह सवाल एक अजीब इस्तेफामिया अंदाज में करते हैं, क्या ये धरती जिसको इंसान ने इतनी चीज़ें दी बनाया ख़त्म हो जाएगी? एक अजीब मासूमाना सवाल उठाते हैं किसी अंदाज से। गोएटे के यहाँ हूर शायर पर एक नज़म है, इकबाल ने भी इसमें लिखा है कि गोएटे के जवाब में, न तुझे पसंद बादा, गुहूर कहती है, न तुझे पसंद बादा और न कभी के आंख उठाई, ये अजब के तूने जाने न जाने रहो रस में आशनाई। शायर कहता है, कोई एक रूए जेबा जो कभी नजर को भाए, चाहे है दिल के इससे खुशतर नजर में आए। तो इंसानी फितरत में जो बेचैनी रखी गई खूब से खूबतर के लिए, खूबतर कहाँ, शायद सिद्दीकी ने भी उसी अंदाज का एक शेर लिखा है। और ये जो है, उसके बाद एक हिकायत लिखी है इकबाल ने मंजूमन, वो है गनी कश्मीरी की। गनी कश्मीरी जो है बहुत अहम आदमी था, बहुत उस जब वो घर में रहता खुफल डाल लेता, बाहर जाता तो दरवाजे खुला रख देता। तो लोगों ने कहा कि ये क्या करते हैं, बाहर जाते हैं तो आप दरवाजे खुले रखते हैं, अंदर है। उन्होंने कहा कि जब मैं अंदर रहता हूँ तो घर की सबसे कीमती चीज़ अंदर रहती है, और मैं जब बाहर जाता हूँ तो कुछ रहता नहीं, वीराना रहता है। वो अगर घर में नहीं तो रौनक है खाना नहीं, इस जगह से फिर तही तर कोई काशाना नहीं। तो ये उसको भी उन्होंने दिलचस्प शिकायत को भी अपनी जगह आया। लाला है तूर और अफकार के बाद गालिब इकबाल ने तीसरा जो है हिस्सा गजलियात पर रखा है, उसका नाम रखा है मैं बाकी। मैं दो तीन गजलों के दो तीन अशार सुना दूंगा आपको। बहारों की हवा से गुलसिता मैं खाना बनता है, कली से मैं टपकती है तो गुल पैमाना बनता है, ये गुम्बदे मीनाई ये पस्ती वो बालाई, सिमटी दिल आशिक में हर एक की पहनाई। हैं इश्क में सबा से भी लर्जां और जिंदगी में हम सिफते संग खार हैं। दोनों बता रहे हैं कि जिंदगी में संग खार हैं, सिफत ऐसी है कि सबा के जो है, तू अपने वक्त से गाफिल न रहे, रह के तुझको मिले वो एक जमाना जो मोहताज माहो साल नहीं। इकबाल ने सिलसिले रोश व शब में कहा, इश्क की तकवीर में और जमाने भी हैं जिसका नहीं कोई नाम, इश्क की तकवीर में और जमाने भी हैं जिसका नहीं कोई नाम। आइंस्टाइन ने कॉन्सेप्ट ऑफ रिलेटिविटी ऑफ टाइम पेश किया, आप जिसके साथ मोहब्बत करते हैं एक घंटा एक मिनट लगेगा, और बोर आदमी के साथ बैठे हैं आप एक मिनट एक घंटा महसूस होगा। तो इजाफी वक्त भी एक अपनी जगह अहमियत रखता है। और उसके बाद इकबाल ने
नक्शे फरंग के नाम से भी जो है कुछ हिस्से लिखे हैं, और ये हिस्से फैज ने तर्जुमा नहीं किए क्योंकि इसमें क्या है वो बहुत से हुक्मा की बातें कही गई, उनसे उन पर तनखीद की गई, उनसे इत्तेफाक़ भी किया गया, तो नक्शे फरंग में अखल परस्तों पर बहुत तनकीद की गई। जैसा मैंने कहा कि इकबाल जो है, हालांकि इकबाल को इतना नहीं कहना चाहिए था, मैं इससे पहले भी कह चुका हूँ, क्योंकि कुरान में 750 बार आया है, सबसे ज़्यादा नमाज रोज़ा और उन चीज़ों से भी सबसे ज़्यादा जो है स्टैटिस्टिकली काउंट किया है वो ग़ुलाम जीलानी बर्क थे, एक उन्होंने किताबें लिखी थी उसमें काउंट करके बताया कि गौर करो फिक्र करो, तो ज़ाहिर अक़ल का हिस्सा ही है, गौर करो फिक्र करो। लेकिन वो रूहानी दौर ऐसा था कि लोग जो है जज्बों को बहुत अहमियत देते थे, जज्बों को बहुत अहमियत देते थे, और फिर स्पॉन्टेनिटी को यानी फितरी बहाव को बहुत अहमियत देते थे। इकबाल ने प्याम मशरक में मादियत के ख़िलाफ़ भी बड़ी आवाज़ उठाई, और आज आप देख रहे हैं कि मादियत का क्या हाल हो गया है और मादियत किस हल में जा रही है। 2% लोग दुनिया की जो है कॉरपोरेट कल्चर, 2% जो दुनिया के पूरे वसाइल पे कब्जा किया है। फ्रंट लाइन का मजबूत आया मजमून मैगजीन बहुत अच्छा है हिंदू का कि कैपिटलिज्म अंडर सीज, इकबाल ने बहुत पहले कह दिया था लेकिन गया नहीं, गया दौरे सरमायादारी गया, लेकिन जा रहा है, दीवार पर देख रहे हैं आप, वॉल स्ट्रीट में ये 2% लोगों की पूरी इकोनॉमी पे वर्ल्ड पे कब्जा करने के खिलाफ कई जलसे प्रोटेस्ट हुए, यूरोप में भी प्रोटेस्ट हुए, लेकिन इन लोगों की हिकमत अमली ऐसा रहता है बहुत ही। मैं जब गया था वाशिंगटन में एक इंस्टीट्यूट, उसकी बिलियंस ऑफ डॉलर जो है मदद है, वो सर्च करती है कि किस तरह के जो रिसर्च के कौन से इलाके में क्या है, कैसा तवाज़ुन करना, बैलेंस ऑफ टेरर कैसा करना, बैलेंस ऑफ पावर कैसा करना, बैलेंस ऑफ फियर कैसा करना, ये सब पूर्ण के बाद बहुत ही जो है ये तो इस तरह से जो, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता दुनिया महसूस कर रही है, और अमेरिका अपनी चौधराहट को आहिस्ता आहिस्ता हटाना पड़ेगा, इस वजह से कि वो अंदर माशी तौर पे तो खोखला होता जा रहा है, बहुत स्लो प्रोसेस है, कोई ऐसा नहीं कि कल अरब लहर की तरह कल दूसरे दिन वहाँ होगा, लेकिन स्लो प्रोसेस है। और दूसरी बात यह है कि वो मिलिट्री पावर तो रह सकता है, लेकिन आइंदा इक्वेशन सभी का ये ख्याल है कि 25 तक तो तब्दील होगी, और जो दुनिया का शायद एशिया अपना जो है डोमिनेंट रोल फिर अदा करने के काबिल हो जाए। और यूरोप से उस वक्त कहा कि यूरोपीय उस जमाने में तो अमेरिका तो 1945 के बाद डूबा, यूरोप से इकबाल ने कहा कि तुम्हें एक नए सिस्टम की जरूरत है, तुम्हारा सिस्टम डूब रहा है। अब देखिए कि इकबाल के बाद, इकबाल कम्युनिज्म 20वीं सदी के अख्ताम से पहले ही ख़त्म हो गया, अभी एक दो जगह बराए नाम रह गया हो, चाइना में है वो भी हांगकांग का पूरा एक्सेप्शन के साथ है, चाइना ने भी अपनी तब्दीली दी, किसी हद तक क्यूबा में है, रूस तो बिल्कुल टूट गया कम्युनिज्म के, बहुत से ममालिक टूट गए कम्युनिज्म के, और अब जो है आहिस्ता आहिस्ता सरमायादारी भी अपना आखिरी अलविदा अलविदा सरमायादारी अलविदा। तो और फिर ये आमरियत के खिलाफ भी जो लहर उठी बहुत जरूरी है, इंसानों के साथ कितना धोखा किया गया, चाहे मिस्र हो, लीबिया हो, ट्यूनिस हो, यमन हो, अरे आपके पास अरबों, ये लोग खाली जो है कुछ पैसे नहीं खाते, मुल्कों को खाते रहे ये लोग, ये लोग मुल्कों को खाते रहे। शायरान क्या दौलत लेके चले गए, क्या दौलत लेके चले गए। आखिर ये समाज में जब तक के गांधी जी ने जो बात कही थी कि डिसेंट्रलाइज करनी चाहिए, उस वक्त तक नहीं होगा, वो जो है ऐसे ही जो है लोग आएंगे और जो है कब्जा करेंगे, कभी फौज के रूप में, कभी आमिरों के रूप में, कभी टोले के रूप में, कभी नेटो के खातिलों के रूप में। भाई नेटो बनाया गया था सोवियत यूनियन के मिलिट्री पावर को तोड़ने, अब कह के किए, अब मुसलमानों को तोड़ने के लिए, मुसलमानों के अंदर इख्तलाफ भी, खैर वो तो जंगी है, लेकिन पूरी हिकमत अमली मगरबी दुनिया की क्या है, मुसलमानों के अंदर इख्तलाफ पैदा करो, ये शिया ये सुन्नी, ये सूडानियों को तोड़ दिया गया,
इंडोनेशिया में भी क्रिश्चियन इलाका था, बड़े ही सलीके से तोड़ दिया गया। तो ये बहुत ही मकर, इनका मकर जो है वो है, लेकिन उन्हें पता नहीं कि खैरुल माकरीन कैसे अब काम करते हैं। और फिर इकबाल के ज़माने में जमीयतुल अख़वाम, अरब लीग, लीग ऑफ नेशंस, क्या क्या इटली के थे, इसमें उसमें क्या धांधलियाँ हुई थी वो इदारे में। इकबाल ने खुद कहा कि मेरी अगर बददुआ ने निकल जाए इसके लिए इस तरह की, जो बहुत जुल्म किया उन्होंने। अब यूएन का क्या हाल है, एक बूढ़ा है, बहुत ही ज़ईफ, ऐसा चल नहीं सकता, कोने में बैठा हुआ है, खाली उसकी इजाज़त ले लेने, फिर उसके बाद बोले कि जो है सर खाली बराए नाम, और बहादुर अमेरिका चौधरियाँ सब जो है। तो इकबाल के ये जो आखिरी हिस्से में मैं अब ख़त्म करता हूँ, टाइम हो गया होगा, कि शोपनहावर, नीत्शे, टॉलस्टॉय, कार्ल मार्क्स, हेगल, आइंस्टाइन, बायरन और रूमी, गोयटे, बर्गसान, और हुक्मा में लॉक, कांट, शोरा में ब्राउनिंग, गालिब, रूमी। तो इस ये प्याम मशरिक उनकी एक अहम किताब है, जिसमें बहुत सी चीज़ें उन्होंने अपने इसमें शामिल की है, और रुबाइयात वगैरह में फ़लसफ़ा है कायनात का और बहुत सी चीज़ों का। इकबाल की हर किताब अपनी जगह अहम है, चाहे वो इब्तदाई किताब बांगे दराही क्यों न हो, और बलूगियत की किताब चाहे जो है वो बाले जिब्रीली क्यों न हो, और बहुत फ़ारसी की अहम किताब जावेदनामा, और ये भी एक अहम किताब है प्याम मशरिक इकबाल की। शुक्रिया। डॉक्टर साहब का आलमाना खिताब आपने सुना, हमारी ख्वाहिश ये है कि वो और ज़्यादा महाफिल को मुखातिब करें, डेढ़ दो महीने में एक दफ़ा की बजाय कम अज़ कम महीने में एक दफ़ा मुखातिब फरमाएं। आपको ये भी खुशखबरी दूंगा मैं कि इस वेबसाइट के आगाज़ के बाद से हमें जो इत्तलाएँ मिल रही हैं उनमें ये पहले से ही माहिर इकबालियात और बैनुल अक़वामी शोहरत के हामिल हैं, तो लोग बहुत ज़्यादा दिलचस्पी दिखाते हैं हमारे आज के मुखरिब साहब के बारे में। दूसरे ये कि इब्तदा में शोले की बात कही गई तो मुझे मखदूम का एक मिसरा याद आया, अल्लामा इकबाल के इंतकाल पर उन्होंने जो ताज़ियत लिखी थी उसमें एक मिसरा ये है, शोला जमी कब अर्श की गोदी में सो गया। मखदूम का जो कलाम है उनके रहलत पे उसमें था उसमें। और मौलाना की अना का जिक्र आया कि इकबाल और मौलाना में फ़र्क ये था कि इकबाल में अना नहीं थी, मौलाना में कुछ अना थी। तो मुझे वो याद आया कि मौलाना के एक वाक़े का जिक्र करूं कि पंडित जवाहरलाल नेहरू वज़ीर आज़म थे और मौलाना वज़ीर तालीम आज़ादी के वक्त, और उससे पहले मौलाना आज़ाद कांग्रेस प्रेसिडेंट रह चुके थे, लेकिन हालात ज़माना की वजह से ये वज़ीर तालीम बने और वो जो है आला ओहदे पे फायज़ हुए। चॉइस का दिया गया था, लेकिन वज़ीर आज़म बनने के मुस्तफ़े में ये कह रहा हूँ। तो कुलदीप नायर जो है प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू के पीए थे, जो आज भी जिंदा हैं और बड़ी खुली बातें लिखते हैं, उर्दू सहाफत भी उनको काफ़ी अहमियत देती है। मौलाना की घर घंटी बजी, उस ज़माने में इतनी ज़्यादा कम्युनिकेशंस की सहूलतें नहीं थी, मौलाना ने टेलीफोन उठाया, ये कुलदीप नायर ने लिखा सो वाक़या है, जो उस वक्त मिलिट्री अटैची थे या पर्सनल असिस्टेंट थे। घंटी बजी, मौलाना ने पूछा कौन, तो मैं कुलदीप नायर बोल रहा हूँ पीए, और पंडित जी आपसे बात करना चाहते हैं। तो मौलाना ने यह कहा कि क्यों पंडित जी मुझसे रास मिला के बात नहीं कर सकते क्या, और फोन रख दिया। और आप ताज्जुब करेंगे कि दो चार मिनट, पांच मिनट के कंफ्यूज रह गया कि क्या करूं मैं। उतने में फिर पंडित जी ने पूछा, मैंने मौलाना से बात कराने के लिए कहा था, हाँ साहब मैंने मिलाया, वो कह रहे हैं कि आप क्यों रास बात नहीं कर सकते क्या, और उन्होंने फोन रख दिया। तो पंडित जी ने खुद डायरेक्ट मिला के बात की,
अना का जिक्र आया तो मुझे वाकया याद आया। ये और एक चीज आपसे अर्ज करूं कि हमारे मोहतरम जो है मोइनुद्दीन साहब ने अबरे नहसा क्या है पूछे, तो एक शादी की महफिल में कोई साहब पहुंचे और देर हो गई थी, सहरा लिख के लाए थे, नहीं पढ़ सके, तो एक शेर सुना दिए, खाली सुना दुल्हा के करीब जाके सुना दिए, ए अबरे नहसान जवानी सदफ में गौहर अफशानी मुबारक। आप पहले बैकग्राउंड जिसका मालूम नहीं है, अबरे नहसा वो ऐसा होता है जबकि वो उसकी बारिश में सीपी मुंह खोलती है और उसमें वो अबरे नहसा का खतरा गिरता है तो मोती बनता है, तो अबरे नहसा ने जवानी सदफ में गौहर अफशानी मुबारक। तो ये याद आ गया तो मैं आप सुना। और एक आपने जिक्र किया कि अल्लामा ने जो है ताज़ा खुदाओं का जो जिक्र किया है, अब जाहिर है कि ये इनको टाइम इतना नहीं होता, वरना इंसाइक्लोपीडिया है इकबाल के, मगर सबका मेयार वो नहीं है जिस मेयार से आप एक प्रोफेसर जो है कॉलेज के बच्चों को पढ़ाता है और वो हाई स्कूल के या कम जमात को नहीं पढ़ा सकता। अब यहाँ ये समझ के चलते हैं कि सबका मेयार एक है, तो ऐसा नहीं है। जब वो मिश्रा कहते हैं तो दिल तड़प के रह जाता कि भाई सबके आम फहम होने के से कहा जाए। अल्लामा ने एक जगह कहा है, इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है। आपने जो बात कही वतन की बारे में, इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, जो पैरहन है इसका वो मजहब का कफन है। और फिर आपने ये भी कहा कि अच्छी गवर्नमेंट, बड़ी भली गवर्नमेंट और फलां गवर्नमेंट, अब मिसाल भी दी अरबों ने बहुत अच्छे काम किए, लेकिन खलीफा का जो निज़ाम है हमारा, वो निज़ाम जो है अंग्रेजी एक कहावत है उससे मुताबिक खत रखता है, और वो ये है कि ए गुड गवर्नमेंट इज़ नो सब्सटीट्यूट फॉर सेल्फ गवर्नमेंट। हमारे यहाँ सेल्फ गवर्नमेंट कायम है खिलाफत में, ये नहीं है बादशाह का बेटा, बादशाह बादशाह का बेटा या फलां के खानदान बनते चले जा रहे, बल्कि गुड गवर्नमेंट इज नो सब्सटीट्यूट, यानी वो मुतबादिल नहीं हो सकती, कितनी भी अच्छी हुकूमत हो मुतबादिल नहीं हो सकती अवामी हुकूमत, और अवामी हुकूमत किसे कहते हैं, जो खलीफा निज़ाम। खलीफा का निज़ाम जो है वो ये नहीं था खानदान से खानदान बनते आए। और एक शेर आपने सुनाया कि तुम्हारी तहजीब खुदकशी करेगी के बारे में, तो वो मिसरे उला आपने नहीं कहा, तुम्हारी तहजीब अपने हाथों ही खुदकशी करेगी, अपने खंजर से, तुम्हारी तहजीब अपने खंजर से खुदकशी करेगी, जो शाख नाजुक पे बनेगा आशियां ना पायदार होगा। तो वही आप कह रहे थे कि जो शाख नाजुक पे बन रहे हैं हुकूमतें, और आपने मिसाल दी 38-39 के बाद, अल्लामा 38 में अप्रैल में रहलत कर गए, 40 में जंग हुई, तो ये अल्लामा ने पहले से कह दिया था जो शाख के नाजुक आशियाना बनेगा ना पायदार होगा। और लाला के बारे में आपने कहा कि शाहीन परिंदा तो है ही है अलामत, लेकिन लाला के बारे में भी कहा, तो एक जगह कहते हैं, जाहिर मिल्लत का रेफरेंस है बैकग्राउंड, एक जगह कहते हैं कि चमन में लाला दिखाता फिरता है दाग अपना कली कली को, चमन में लाला दिखाता फिरता है दाग अपना कली कली को, ये जानता है कि इस दिखावे से दिल जलों में शुमार होगा। ये जो है तमन्नाएं उसकी रही। खैर जो कुछ हुआ, और एक हमारे ऐसे भी मेहरबान बैठे हैं जो इन महाफिल की कदरदानी में हमारी हिम्मत अफजाई के तौर पे ये वेबसाइट का इंतजाम किया है उन्होंने, वो काबिल मुबारकबाद एक और तरह से हैं, जो खुद नहीं जानते कि उन्होंने कितना बड़ा काम किया है। ये हमारी महफिल में उनके कहने के मुताबिक न सिर्फ हम अपने वज़ाख़ता में आरास्ता हो रहे हैं, बल्कि मुखर्ररीन भी काफ़ी अच्छी तैयारी से आ रहे हैं, क्योंकि शिकैब साहब ने जो यहाँ से मुखातिब किया एक दफ़ा, उन्होंने आप जानते हैं प्रोफेसर ज़ियाउद्दीन शिकैब को, तो उन्होंने बाज़ मुखर्ररीन हमारे उनसे कहा उन्होंने कि अब तक आप एक चार दीवारी के अंदर महदूद थे और ख्यालात
जैसे चाहे पेश करते थे, लेकिन अब आप ये देखिए कि अब आप दुनिया की आंख में हैं, इस वजह से बहुत एहतियात से अपने खिताब मैंने मुखातिब करें, और उसका नतीजा ये है कि हमारे मुखर्रिन भी जब ये महसूस करने लगे हैं कि वो उनसे इस्तफादा हो रहा है सारी दुनिया में, आप अंदाजा लगाइए कि इसको रिकॉर्ड कर लिया जाता है सुन के। बाद लोग टेलीफोन पे मुझे कांटेक्ट करते हैं, अमेरिका से, कनाडा से, लंदन से, यूरोप से कांटेक्ट करते हैं और कहते हैं साहब वो फला नहीं आया। अब ये जाहिर है कि अभी तैयार नहीं होता, रात में देर गए तक होके, अब आज का हो रहा है, अब से हो रहा है शायद। हाँ, तो इससे पहले ये हो रहा था कि तैयारी करके वो रात तक ठहर के ताहिर अली साहब तैयार करके फिर करे तो दूसरे दिन से आता था, लेकिन अब जो कह रहे हैं कि अब जो हम हो ये सब बैठे हैं सब उसी का नतीजा है। तो बहरहाल ये बहुत बड़ा काम हुआ है हमारी वेबसाइट का। एक साहब ने कमेंट करते हुए कहा कि भाई यहाँ इतने महाफिल होती हैं लेकिन वेबसाइट आपका पहला है, मुझे मालूम नहीं है क्या है ये शायद उनको भी नहीं मालूम है जिन लोगों ने इसका एहतमाम किया है। और मैंने जैसे कहा उनको खबर ही नहीं है कि उन्होंने कितना बड़ा काम किया है। अल्लाह ताला उनकी कोशिशों को कबूल करे और उन्हें तरक्की दे, दुआ फरमाएं। अगली महफिल के बारे में आपको बुलेटिन मिल जाएंगे, अगली महफिल के बुलेटिन नए आ गए हैं, ऐलान की जरूरत नहीं है, लेते जाइए और दूसरों को भी देते जाइए। رب اشرح لي صدري يسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين।